हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है। आज हम बात कर लेते हैं खांसी के बारे में। खांसी है तो इसका इलाज है काली मिर्च। तो आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। इसके लिए हम एक बड़ा चम्मच लेंगे ये काली मिर्च पाउडर और एक बड़े कप में डाल लेंगे। उसके अंदर हम उबला हुआ पानी डालेंगे और उसको 10 मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। ढकने के बाद उसके अंदर 2 बड़ा चम्मच ही उसके अंदर शहद मिलाएंगे और शहद का हम उसका का सेवन करेंगे और धीरे धीरे दिन में 2-3 बार सेवन करेंगे और धीरे धीरे आपकी खांसी सी शहद और काली मिर्च दोनों ही गायब कर देंगे। और इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही, और फिर हाजिर होंगे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।